देखिए दोस्तों, ये जो है साइंटिफिक कैलकुलेटर है, इसको हम ओपन किए हैं और दिखा दें इसमें क्या दिक्कत है दोस्तों। ये पीछे का इसका व्यू देख सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर देखिए 6.3 वोल्ट का एक कैपेसिटर लगा हुआ है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर देख पा रहे हैं, देखिए। और इसके आगे का साइड आप लोग देख पा रहे हैं, आगे का जो इसकी डिस्प्ले है वो टूट चुका है। और ये साइंटिफिक कैलकुलेटर था, बहुत ही महंगा कैलकुलेटर है, तो ये रिपेयर होने के लिए आया था दोस्तों। तो इसमें फॉल्ट क्या है, इसका ये जो सेल है देख पा रहे हैं दोस्तों, सेल अभी हमने निकाला। इसको देखिए किस तरह से ये फूल करके ब्लास्ट हो गया है, यानी पूरी तरह से डेड हो चुका है। और इस सेल के फूलने की वजह से इसका ये जो स्क्रीन है यहाँ पर पूरी तरह से ख़राब हो गया है।